गई? तीन। चौथा हड्डी, ये जो नीचे कान के पास की हड्डी दिखती है ना, टेम्पोरल हड्डी, कौन सी सर? टेम्पोरल। टेम्पोरल, ये रहा, ये लाल लाल दिख रहा है, हाँ। कान की हड्डी से कनेक्ट रहता है, उसको बोला जाता है टेम्पोरल। टेम्पोरल मैंडिबुलर जॉइंट, टीएमजे। इसको यहाँ पे दर्द होता है, मुंह नहीं खुलती है, जॉ लॉक हो जाता है, टीएमजे प्रॉब्लम बोलते हैं, वही है टेम्पो मैंडिबुलर जॉइंट। तो 4 हड्डी सिर की इंपॉर्टेंट है, फ्रंटल, ऑक्सीपिटल, पैरिटल और टेम्पोरल। ठीक है ना? बोलते हैं टेम्पर हाई हो रहा है, तो जब टेम्पर हाई होता है तो यहाँ से नस फट जाती है, ठीक है ना? तो ये यहाँ पे